दोस्तों, अगर आपके फ़ोन का स्पीकर का आवाज़ बहुत कम हो चुका है, जब आपने नया फ़ोन ख़रीदा था तो इसका आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आवाज़ कम हो चुका है। तो ऐसे में कई लोग करते क्या है ना, डायरेक्टली अपने फ़ोन को लेकर चले जाते हैं सर्विस सेंटर, मोबाइल केयर में, और वे करते क्या है ना कि वो अपने फ़ोन के स्पीकर को चेंज करवा देते हैं, या कई लोग एक्स्ट्रा खर्च करके एक ब्लूटूथ ले लेते हैं और अपने फ़ोन में कनेक्ट करके उसे यूज करते हैं। लेकिन कोई एक्स्ट्रा खर्च करने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे फ़ोन के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग होते हैं जो कि आपको उसे खुद से इनेबल करना होता है। अगर आप अपने फ़ोन में इनेबल कर लेते हैं तो आपके फ़ोन का स्पीकर है ना, वो 500 गुना तेज़ आवाज़ देगा। आप अपने फ़ोन में कोई भी मूवी देखिए, कोई भी गाना सुनिए, आपका फ़ोन का स्पीकर बिल्कुल डीजे जैसा बजेगा। तो उसके लिए आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। उसे कैसे अपने फ़ोन के अंदर अप्लाई करना है इस वीडियो में बताने वाला हूं। वीडियो स्टार्ट करने से पहले एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं दोस्तों, अभी तक हमारे वीडियो को लाइक नहीं किया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं किस तरीके से आप अपने फ़ोन की आवाज़ को इंक्रीज कर सकते हैं। दोस्तों, होता क्या है कि जब आप फ़ोन नया खरीदे थे उस समय आपका फ़ोन का आवाज़ सही से आ रहा था, लेकिन धीरे धीरे आपके फ़ोन के स्पीकर के अंदर डस्ट या कचरा घुस जाता है, तो यहाँ पे या पानी घुस जाता है। तो आपको करना क्या है कि एक सुई ले लेना है और यहाँ पे इस तरीके से लगा के आपको साफ़ कर लेना है। ठीक है, इस तरीके से लगा के साफ़ करना है और इसमें रुआ लपेट कर, थोड़ा थोड़ा रुआ, पानी भी होगा तो यहाँ पे साफ़ कर लेना है। ठीक है, पानी यहाँ पे साफ़ करना। उसके बाद दोस्तों आपका फ़ोन का स्पीकर की आवाज़ बढ़ जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे करना क्या है कि एक आपको एप्लीकेशन डाउनलोड करना पड़ेगा प्ले स्टोर से, सुपर वॉल्यूम बूस्टर। इस एप्लीकेशन को देखिए दोस्तों, यहाँ पे इस एप्लीकेशन को आपको डाउनलोड करना है, सुपर वॉल्यूम बूस्टर एप्लीकेशन नाम से। यस, बटन बंद होगा, इस बटन को ऑन कर देना है। जब ऑन कर देंगे तो यहाँ पे 125 पे 150%, 175 मैक्स आपको नहीं करना है। जब यहाँ से करेंगे तो आपके फ़ोन की आवाज़ है ना, वो काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज हो जाएगा। जी हाँ दोस्तों, अगर आपके पास कोई भी फ़ोन हो, सिर्फ इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं तो आपका फ़ोन का आवाज़ है ना, वो 500 गुना तेज हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आप अपने फ़ोन के स्पीकर का कचरा साफ कर लेते हैं, इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेते हैं, आपका फ़ोन का आवाज़ 100% तेज हो जाएगा। नहीं तो दोस्तों आपको अपने फ़ोन के अंदर सेटिंग में आना है, और सेटिंग में आने के बाद दोस्तों यहाँ पे कुछ सेटिंग करना होगा। देखिए, यहाँ पे आएंगे तो यहाँ एक सेटिंग होता है साउंड एंड वाइब्रेशन का, इस पर आपको क्लिक करना है। उसके बाद यहाँ पे मीडिया वॉल्यूम का सेटिंग है, ये आपके फ़ोन के अंदर कम होगा तो इसको बढ़ा लेना है अपने हिसाब से, और यहाँ पे चेक कर लेना है वॉल्यूम बटन है कि आपका फ़ोन यहाँ मीडिया वॉल्यूम पे है कि नहीं। ठीक है, यहाँ पे ये सेटिंग कर लेना है और उसके बाद कुछ नहीं करना है दोस्तों। अगर आप अपने फ़ोन के अंदर ये सेटिंग कर लेते हैं तो आपका फ़ोन का आवाज़ जो है ना, वो 100% बढ़ जाएगा दोस्तों। तो हम वीडियो में इसी सेटिंग के बारे में बता रहे थे। हमारी वीडियो से कुछ सीखने को मिली हो, वीडियो हेल्पफुल लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तब तक के लिए बाय बाय।